क्या हुआ छोटे, मुंह फुला क्यों बैठा है? ले केला खा। नहीं भैया, हमें नहीं खाना है भैया। अरे खा ले यार, एक बार तो खा ले। वैसे तो हमें खाने का मन नहीं है, लेकिन आप बोल रहे तो हम एक बार खा ही लेते हैं, एक बार टेस्ट कर लेते हैं। आप चल बता अब क्या हुआ है, साफ साफ बता क्या हुआ है तेरे साथ। भैया वो हमें छोड़ के चली गई भैया, भैया वो हमें छोड़ के चली गई। छोड़ जाने दो उसको, बंदरिया ही तो है। अरे साला तुम बंदरिया कैसा बोला रे? बंदरिया को बंदरिया ना बोलूं तो और क्या बोलूं? तुमका अभी भी समझ में नहीं आ रहा है रे। रुक रुक रुक, तुम्हें बताते हैं, रुक जा।